Theoretical Subject Biology. Now in the last lecture we discuss about some taxonomy, that is kingdom, okay, phylum, class, order, family, genus, okay, family, species, genus, sequence wise, okay. So now today we will discuss about hierarchy, yeah, we can say the herbarium. Our topic is herbarium. What are we going to discuss here now? What is the meaning of herbarium? The plant is so sheathed here in the dry form. Okay, dry form is a collection gathering. Her a phylogenetic structure of the phylum, species, family, order, genus, sequence wise. Clear? So this collection known as herbarium. Okay, herbarium. That we can say herbarium is the store, house of collected plant specimen. In Q, England. Okay? At Indian Botanical Garden,
and at a national botanical research institute Lucknow. Okay, so this is general knowledge of botanical garden, famous botanical garden which is in the New England, and Indian botanical garden found that at the National Botanical Research Institute. Botanical garden is there that is different like plant species को सब grow किए जाते हैं, ठीक है? Organic को उसमें fertilizer करते हैं, उसको organic fertilizer करते हैं, ठीक है? So that is one of the botanical Now the next museum. What is the meaning of museum? Museum is a valuable museum generally in the educational institutes such as school and college. But also museum different types of species are preserved. Species inside are preserved in the container of jar with radium solution. Okay, specimens. Specimens are preserved. In the container containers or jar containers or jar in preservative solution okay and plant animals specimen may also preserved in the dry Insects are preserved in the insect box. Insect property of the insects are preserved in insect box. Okay? Insect boxes we have. Okay, insect boxes. Clear? After collecting, peeling and peeling. Collecting the most collected now. Killing and peeling. Okay? So large animals like birds are going to be stuffed in the other. So large animals of the container species can be done in the So large things are going to be done in the skin can be stuffed. Okay? Okay? This is specimen will show. The large animals. Large animals like birds, mammals, are usually stuffed and preserved. Okay? स्मॉल एनिमल्स है जैसे मोलस्का है ठीक है और फिशेस की स्पीसीज हो गई मॉलस में स्नेल्स हो गए ठीक है यूनियो एग्जाम्पल पाइला ये सारे एनिमल्स के यूज होते हैं ऑक्टोपस फ्रॉग ठीक है फ्रॉग को भी कर सकते हैं सॉल्यूशन के उसमें प्रिजर्व ओके सो नाउ नेक्स्ट ओके म्यूजियम ऑफ इंडिया कलेक्शन कलेक्ट कर आपने क्लियर अब
protected environment under human care. और डिसिप्लिन के अकॉर्डिंग प्लांट्स और एनिमल्स में प्लांट्स
या फिर कौन कौन से वर्ड को कौन से वर्ड निकल रहा है, लेकिन आपको जस्ट इतने बनाना है, एक लिस्ट बनाना है। जूलॉजिकल पार्क का नाम है, ठीक है, इंडिया के अंदर बॉटनिकल गार्डन नाम है, एक को लिस्ट बनाना, ठीक है। एंड एक टास्क या वो एक्सरसाइज से थोड़ा एक्सरसाइज के अंदर वाई आर लिविंग ऑलमोस्ट प्लस पॉइंट सिंपल रहा लास्ट जो फर्स्ट सेशन में डिस्कस किया था, वी क्लासिफिकेशन क्यों रिक्वायरमेंट, व्हाई वी रिक्वायर फॉर क्लासिफिकेशन। सेकंड व्हाई आर कंसीडर सम चेंज वेरी नो एंड देन, ठीक है। एंड थर्ड व्हाट डिफरेंट क्राइटेरिया वुड क्लासिफाई टू सम मीटा, कुछ इससे बड़ा साइंटिफिक नहीं रहता जैसे मैग्निफेरेंटी का या मैग्निफेरेंटी का, सो मतलब कि कौन सा जीनस से कौन सा स्पीसीज, क्लियर। एंड नाउ वी राइट अप द टैक्सोनॉमिक कैटेगरी से पहले क्या आता है, जैसे स्पीसीज, जीनस, ऑर्डर, फाइलम, क्लियर। तो ये इन दिस चैप्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट दैट टैक्सोनॉमी इंपॉर्टेंट है और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है इसके अंदर हमारा जैसे जूलॉजिकल पार्ट कौन कौन से हैं, बॉटनिकल पार्ट कौन कौन से हैं, ठीक है। नाउ सेकेंड चैप्टर थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं चैप्टर को, आज हम लोग सेकेंड चैप्टर के अंदर जिसको साइंटिस्ट विटकर, विटकर ने पूरे इसके अंदर को फाइव डिवाइड किया, ठीक है, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। तो लीनियस का जो भी नाम करेंगे वही कौन सा प्लांट है, एनिमिलिया, लेकिन साइंटिस्ट विटकर ने जो डिवाइड किया था उसको क्लासिफिकेशन, उसका फुल नेम है आर एच विटकर। तो उसने इसको फाइव डिवाइड किया, पहले मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगाई, प्लांटी एंड मोनेरा टाइप में जो बिल्कुल ज्यादा बायोलॉजिकल नहीं होते, मोनेरा से हम कॉम्पेयर करते हैं तो उसको हमने क्या दे दिया, प्रोटिस्टा दे दिया, उससे हम कॉम्पेयर करते हैं फंगाई और उससे प्लांट एंड। तो नाउ अकॉर्डिंग टू आर एच विटकर इन द ईयर ऑफ 1969 प्रपोज ए फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, ओके, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगाई एंड प्लांटी एंड कुछ भी
क्लियर? फिर थोड़ा सा ऑर्डर नंबर पर दोस्तों ने फोन नहीं किया, फोन नहीं किया था। यू कैन राइट सेल नेम एंड सेल वॉल, सेल वॉल प्रेजेंट विद द सेल वॉल, उसकी जो सेल वॉल है सेल वॉल से नहीं बनेगी, बट इन द प्लांट सेल वॉल व्हिच इज मेड अप ऑफ द सेलुलोज, सिर्फ सेलुलोज प्लांट में होता है एंड द सेलुलोज प्रेजेंट नहीं होता है, एब्सेंट है, ठीक है। एनिमल सेल वॉल क्लियर? तो इस चैप्टर नंबर वन का वन के आपके क्वेश्चन और होमवर्क बन गए थे पूरे, जो इंडिया के जूलॉजिकल पार्क है बॉटन गार्डन उसका आपको लिस्ट बना ली, ठीक है, कौन कौन से स्टेट में कौन कौन से कहाँ कौन जूलॉजिकल पार्क प्रेजेंट है एंड बॉटनिकल गार्डन। नाउ नेक्स्ट लेक्चर हम लोग चैप्टर नंबर टू स्टार्ट करेंगे, सो नाउ थैंक यू एंड गुड बाय स्टूडेंट्स।